हैं? तार एक मिनट यार उठा ना उसका। बोल दो बोल दो अभी ऑयल फिल्टर चेंज कर देना इसका। ऑयल फिल्टर बैठ गया इसका। अब कितना कितना पुराना? हाँ इसका ऑयल फिल्टर दे दिया। ये जल्दी चेक कर रहे हैं। ऑयल पंप में ऑयल नहीं जा रही है। इसलिए हमने कंपनी में बोला ऑयल फिल्टर चेंज करा, कंपनी वालों से करा। अरे कुछ भी नहीं है, बता दूँ साहब क्या कर रहे हो? बकेट खोलना, बकेट खोलना, बकेट। नीचे बढ़ाओ, नीचे। Pak,